आप सभी का मेरे YouTube चैनल पर स्वागत है। जैसे कि आपने देखा है, मैंने लिया है थोड़ा सा अदरक और मैं इसको छील लेती हूँ। तो जैसे कि आप सभी तो जानते हैं कि सर्दी बहुत ज़्यादा हो रही है और खांसी की समस्या भी आजकल ज़्यादा ही हो रही है। तो आज मैं अदरक से सर्दी की खांसी को ख़त्म करने वाली एक मज़ेदार रेसिपी बना रही हूँ। तो पहले मैं अदरक को कद्दूकस कर लेती हूँ। ये मैंने कद्दूकस कर लिया है। तो मैंने लिया है 1 गिलास दूध। अब मैं उसको पैन में डाल देती हूँ। तो अब इसमें मैं एक उबाल आने देती हूँ। अब इसमें आ गया है उबाल। अब मैं इसमें डाल देती हूँ अदरक जो मैंने कद्दूकस कर लिया था। अब मुझे इसको लगातार चलाते ही रहना है। मेरा इसको बनाने का मकसद इसलिए था, तो मेरे हस्बैंड को हुई है खांसी, तो वो दवाई लेके आए हैं पर उनको आराम नहीं लगा। तो आज मैं बना रही हूँ अदरक की रबड़ी। तो जैसे कि पहले टाइम के बुज़ुर्ग लोग बताते हैं कि ये बहुत ज़्यादा अच्छा होता है और ये सर्दी में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद भी होती है। तो आज मैं बना रही हूँ इसको मज़ेदार तरीके से, जो कि सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो ये हमारा अदरक भी अब थोड़ा थोड़ा गलने लगा है और दूध भी अब थोड़ा थोड़ा गाढ़ा होने लगा है। अब इसमें आती है मीठा डालने की बारी। अब मैं इसमें मिला रही हूँ 2 चम्मच चीनी और मुझे इसको लगातार चलाते रहना है। तो आप इसमें गुड़ भूल से भी ना मिलाएं, क्योंकि दूध फट जाता है। और हमें दूध को ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है जिससे कि इसका मावा बन जाए, बस थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा करना है। तो अब हमारी रबड़ी हो चुकी है बनके तैयार। तो आप भी घर में एक बार ज़रूर बनाएं और छोटे बड़े सबको खिलाएं।